तो आप सभी लोग वेलकम बैक टू गेम प्ले वीडियो बहुत टाइम बाद। सो आज हमारे जाने है गेमिंग पीसी बिल्ड। तो अब से चैनल पे वीडियो लगातार आ रही थी, तो हमारे एग्जाम हो चुकी खत्म, ब्लॉग्स भी आ सकते हैं डेली। सो सबसे पहले हमारा कैबिनेट पीसी बिल्ड होने वाला है अराउंड 1.10 लाख 1.10 lakhs या 1.20 lakhs 1.20 1.1 lakh क्या 1.2 लाख ये पीसी सबसे पहले। उसके बाद MOTHERBOARD मदरबोर्ड वाईफाई तो लेना ही है। टू कार्ट। इसके बाद सबसे मेन i7-10 जनरेशन। अगर आप ये ले पाए तो बेस्ट है। ऐड टू कार्ट। ये आप भी सबसे डिमांडिंग i5-12 प्रोसेसर। ये भाई ये भी आप ले सकते हो गाइस, पर मतलब इसमें आपको ये इतना अच्छा नहीं है। एक और एक था वो 18-19 हज़ार का है, वो इससे थोड़ा सा अच्छा है, पर आपको इसमें फ्रीक्वेंसी मिल रही है 4.40 गीगाहर्ट्ज की, और उसमें खाली 5 to 6 मैक्स टू ये आपको पड़ेगा पूरा सब डिलीवरी वगैरह 18, 19, 20, 21, 22, 24। आपको 5,000 रुपये ज़्यादा लगा के अगर इतना अच्छा बूस्ट मिल रहा है तो आप ले लो, नो डाउट ले लो भाई, क्योंकि आपको इतना अच्छा बूस्ट तो मिल नहीं सकता, मतलब बाकी 5-10 में। और अगर आप प्राइजर में जाओगे तो आपको एक्सपेंसिव पड़ेगा बहुत, पर इंटेल अच्छा है। आपको मैं उसका ये बता देता हूँ भाई, i5 7 जनरेशन। इसका ये कितना है कोर, इसके कितने कोर, 8 कोर्स और 12 थ्रेड्स। अभी आपको मैं i5 का बता देता हूँ, i5 12 जन। इसके कितने कोर्स है, कोर 6 कोर और 12 थ्रेड। इसके कितने हैं, इसके है कहाँ पे गया भाई, कहाँ पे गया, जीपीयू नहीं ये वाला था ना। हाँ इसके कोर है 16, तो बूस्ट तो आपको मिली है कि 2 इधर की 1 है। नहीं भाई ये ज़्यादा सस्ती पड़ रही है। और जो हमारा मेन चीज बनने वाली है वो है 3060 ग्राफिक कार्ड। और ये जो ग्राफिक कार्ड है मतलब ये नेक्स्ट लेवल करने वाले हैं हमारे पीसी को, मतलब बहुत सही है ये 3060 है, आपको हर पीसी में नहीं मिलता है। मतलब अभी हम कर रहे हैं मॉनिटर फुल सेटअप है भाई, ये लॉजिटेक G402 लेके भाई माउस में, तो नो डाउट। और अगर सबको अगर रिन्यूड मिलना तो ले लो भाई, कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, रिन्यूड रहने दो, खुद भी रहने दो, अपने को माउस से मतलब है, माउस मिल रहा है अच्छा खासा ले लो। आप दोनों से कौन सा ले सकते हो, मैं अभी अल्ट्रा फास्ट FPS वाला ही लूँगा। पीसी बिल्ड और अब ये माउस हो गया, और द फाइनल प्रोडक्ट
वो भी अगर आपको कोई रिकॉर्ड नहीं करता है। बायनों पे दबा रहा हूँ क्या? ये वाला कीबोर्ड अभी पूरा कार्ड चेक कर रहे हैं भाई। तो सबसे पहले एट गाइस परफेक्ट। हाँ, सो सबसे पहले कैबिनेट हमने लिया है ये मदरबोर्ड, अल्फा 10 जेन प्रोसेसर, 16 GB रैम, 600 वॉट्स की पावर सप्लाई, 3060 ट्विन OC, 192 बिट 12 GB रैम वाला वेरिएंट, इतना मस्त वाला मॉनिटर, 75 वाट चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, पर मॉनिटर सही है। आप इसके जगह पे कर्व्ड मॉनिटर भी ले सकते हो। ये रहा माउस G402, ये कैबिनेट, और ये यहाँ पे हमारा पूरा पीसी हो चुका है समाप्त। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो, तक लेटा था, बाय बाय, पीस आउट गाइस। नेक्स्ट वीडियो भी पीसी बिल्ड के ऊपर आ सकती है।